और बातें होनी चालू हो जाएंगी। अगर पिछले लैंडस्केप कोड की बात करूँ, यहाँ पे बीच में प्लांट देके बर्ड्स के स्कल्पचर ऐड किए हैं। जो लव बर्ड्स हैं वो आपको घर की बॉन्डिंग भी शो कर रही हैं। घर में जो प्यार बंधा हुआ है या जो जॉइंट फैमिली का प्यार बना हुआ है डिपिक्ट कर रहे हैं। और सर्वेंट जोन की बात करूँ तो डोमेस्टिक हेल्प के लिए हमने बाहर से एक वर्टिकल स्टेयरकेस दी हुई है, बिल्कुल आउटर स्पेस पे। जनरली क्या होता है,